सो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो सभी को मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग गाइस। अभी हो चुकी है गाइस सुबह। सुबह की बज रही है गाइस 7। वैसे मुझे 7:30 बजे ऑफिस जाना है गाइस। तो दिखाता हूँ आपको सुबह का सूर्य। तो गाइस ये देख लो गाइस, सूर्य गाइस कितनी मस्त है गाइस सुबह का सूर्य। तो मैं गाइस अब मैं जा रहा हूँ गाइस तैयार होने। अब मैं मिलता हूँ आपको डायरेक्ट तैयार होकर गाइस